जी ये भाई हमारे साथ हैं, ठीक है, मोहम्मद उस्मान मलिक। और ये कितने दांत का जानवर है? सारे 2 दांत हैं। 2 दांत है जी हाँ। और इसके आप क्या पैसे मांग रहे हो? 4.5। 4.5 लाख मांग रहे हैं इसके। और बड़ा खूबसूरत जानवर है, जी हाँ। बछड़ा है 2 दांत का, ठीक है। इसमें आप आएंगे तो ये रियायत भी कर देंगे और आज भी करेंगे।